मोनिका जी आपके लिए प्यार भरी शायरी है। तो चलिए मोनिका जी आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। मोनिका जी, कभी कभी बहुत सताता है यह सवाल मुझे कि मोनिका जी, कभी कभी बहुत सताता है यह सवाल मुझे कि हम मिले ही क्यों थे जब हमें मिलना ही नहीं था। मोनिका जी, हम मिले ही क्यों थे जब हमें मिलना ही नहीं था।